वेलकम माय चैनल। और आपको पता ही है यार मैं बहुत कम वीडियो बनाता, तो आप देख सकते हैं आज हम खाने में चॉकलेट। ये तो आपने गाइस खाई भी होगी। ये देखें ये चॉकलेट। अब हम इसको दो में दिखाते हैं। जो देखें ये चॉकलेट, अब इसको खोलते हैं। सो गाइस फाइनली बहुत देर बाद खुल चुकी है। अब हम इसको दिखाते हैं। ये देखें ये चॉकलेट नजर नहीं आ रही ना यार, एक सेकंड। अब आइए ना, देखना ना, तो हम ट्राई करते हैं। बिस्मिल्लाह। वाह गाइस बहुत यम्मी है यार। अंदर पूरा बिस्कुट, ऊपर चॉकलेट। आप जरूर खाएगा। इसका नाम है टेडी लव। ये वैसे ओपन नहीं मिलती, क्लोज होती है। ये बॉक्स में मिलती है, वैसे खुली नहीं मिलती है। आपने जो है ना कहीं आप बॉक्स में, एक बॉक्स इसका बहुत ज़्यादा महंगा है। फिर भी तुम्हारे भाई ने आखिरकार ले ही लिया है वीडियो बनाने के लिए। अगर लाइक तो बनती है यार, प्लीज लाइक कर दो यार प्लीज। थैंक यू। एक और बात, सब्सक्राइब करना मत भूलना, कमेंट में बताना वीडियो कैसी लगी। बाय बाय।